वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइज मैं अभी आप दिखाने वाला हूँ कि जो मशीन है मैंडेटरी का, इसका लीक टेस्ट पास करना है तो कैसे करते हैं। सबसे पहले हमको मेंटेनेंस में जाना होगा। तो जब हम रोटेट करते हैं इसको, तो जैसे अभी देख रहे हैं कि यहाँ पर है, अब इसको मेंटेनेंस में गए, क्लिक किए, उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है सिस्टम लीक टेस्ट। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारा कुछ लिखा हुआ है जो कि इसको फॉलो करना है। कभी चलते हैं इसको एक एक फॉलो करते हैं। जैसे सील द वाई प्लग, तो यहाँ पर हमको जो ये वाई प्लग है इसको हमको सील कर देना है, पूरा पैक कर देना है। अभी आप देख रहे हैं कि इंस्टॉल द मैनुअल बैग है। यहाँ पर यहाँ मैनुअल हो गया, ये ऑटोमेटिक होता था, यहाँ इसको हमको कर देना है मैनुअल में। ये मैनुअल में हो गया है। अब हमको ये इंस्टॉल करना है। ये बैग है तो ये इंस्टॉल कर दिए, पूरा बैग देख रहे हैं फूल चुका है। तो जैसे ही ये फूलता है उसके बाद तीसरा क्या है, लिखा है एडजस्ट APL 75 CM-H2O। तो ये इसको बढ़ा देना है 75 तक। इसको हम रोटेट कर देंगे। ये यहाँ पर आ गया 75 तक आ चुका है।